गेट छोड़ो आप लोग, गेट छोड़ो, गेट को मतलब न्यूज़ में एंटर करो ये कितना फोटो मार सर की तबीयत अभी ठीक है। अभी आज उनको नॉर्मल वार्ड में एडमिट करेंगे आप लोग, तो इससे बहुत बेहतर है। कल मेरे ख्याल से कल या परसों डिस्चार्ज भी कर देंगे उनको। सबके आशीर्वाद से, सब फैंस लोग के, आप लोग सबके आशीर्वाद से सर एकदम ठीक हो गए। और हर जगह पूजा प्रार्थना चल रहा है सर का। उनकी तो बहुत फ़ैन फॉलोइंग है हर जगह। तो सब मंदिरों में हर जगह पूजा, दरगाह में, मंदिर में, हर जगह पूजा प्रार्थना चल रहा है। सबकी आशीर्वाद से सर का तबीयत एकदम ठीक है। और मैं बोलना चाहूँगी फैंस लोगों को, आप लोग पैनिक मत होइए, सर एकदम ठीक है। कुछ महीने बाद फिर सर डांस वांस करने लगेंगे। थैंक यू सो मच मैम, थैंक यू। भेटला कैसे है सर अभी गोविंदा जी? अभी सर का तबीयत एकदम ठीक है। हमारे डॉक्टर साहब हैं, डॉक्टर अग्रवाल जी, मेरे तो डैड है ये। तो जब तक ये है हमें कोई चिंता की ज़रूरत नहीं है, और बहुत ही जल्द उनको डिस्चार्ज करेंगे 1-2 दिन में। और अभी सर का तबीयत ठीक है, हंस खेल रहा है। सबकी बहुत बहुत दुआएं हैं, और हर जगह पूजा प्रार्थना चल रहा है गोविंदा के लिए। और आप सब फैंस और आप लोग का आशीर्वाद से सर बहुत जल्द ठीक हो जाएंगे। थैंक यू सो मच। नमस्कार। थैंक यू। कुछ और थैंक यू। कल बोले ना 2-3 नंबर। नमस्ते सर। आगे मत जाओ भाई, पीछे आ जाओ। अरे पेशेंट नहीं है, गाड़ी अंदर में ले। एक मिनट भैया, आप लोग जो ना हट साइड हट जाओ। रविना जी क्या कहना चाहेंगे आप? हाँ हाँ आज है उनके परिवार के एक बार यहाँ पर पहुँची है और अस्पताल आई है यहाँ पर। गेट से थोड़ा क्या कहेंगे, जो क्या जानकारी मिली, क्या बात हुई है, कुछ बेसिक जानकारी मिली है। ठीक है, उनकी ठीक है। देखिए यहाँ पर आप
अच्छे हाथ पीछे करना, हाथ पीछे कर भाई अच्छे। का भी हाथ आ गया मेरे। चलो ठीक है, ओके ओके। चलिए भाई, हम लोग यहाँ आए गोविंदा जी को जो है बहुत जल्दी बहुत जल्दी हो जाएंगे। तबीयत कैसी है आप लोग सुनिए, आप लोगों का प्रेम है इतना, ईश्वर की कृपा है, जल्दी अच्छे हो जाएंगे, बहुत जल्दी छूट जाएंगे। धन्यवाद बाबू, हम लोगों को काफी खुशी है। पहले से बहुत ठीक है, बहुत अच्छा। थोड़ा हटो ना, पेशेंट है गाड़ी में, हटो ना वो साइड पे, वो कल नहीं आएगा। ओके सॉरी, नहीं वो सही बोल रहा है, सही बोल रहे हैं। बिल्कुल सही बोल रहे हैं। सर आप बोल रहे थे तबीयत जी क्या पूछना चाहते हैं आप लोग, पूछिए। अपडेट सर अपडेट। थोड़ा सा पीछे हो गया ना भैया, आप थोड़ा सा पीछे प्रेम है और हमेशा उनको बहुत प्रेम मिला, ईश्वर की कृपा से इम्प्रूव कर रहे हैं, बहुत अच्छा। एक दो दिन में 3 दिन में जो है उनकी छुट्टी जो है यहाँ से हो जाएगी, ऐसा है। तो आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। मैं एक ही बात बोलना चाहता हूँ आप लोगों से कि दोनों भाइयों का अगर प्रेम देखना हो, अरे ऐसा मत भाई भाई का प्रेम क्या होता है, इन लोगों से हम लोगों को सीखना अरे चाहिए। नहीं ऐसा नहीं। गोविंदा जी से और कीर्ति भाई से हम लोगों को सीखना चाहिए कि भाई भाई का प्रेम क्या होता है। हमेशा भाई भाई के लिए समर्पित रहता है। वो आज इन लोगों ने साबित कर दिया, दिखा दिया हम लोगों को, पूरी जनता जो है देख रही है। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों को। शुक्र है, ठीक है। सर रुकिए ना फोटो। डॉक्टर्स ने सर कुछ बताया? मुझे मिले हैं सर, बिल्कुल ठीक हैं अभी। मतलब अभी एकदम से तो नहीं हो सकता ना कि छुट्टी कब होगी कैसे होगी, लेकिन बात हुई है अच्छे से, मतलब अच्छी बात की उन्होंने। बाकी सबकी दुआएं हैं, सबका प्यार है उनके साथ। अभी वो ठीक है, बात कर रहे हैं अच्छे से, और आप दुआ कीजिए फटाफट वो आ जाएंगे। सुधीर सर आपका पैर कैसा है अभी? सर कुछ विश उनके लिए? बस सर से बात हो गई है, अभी मन अपना भी ठीक है, और आप जगह जगह जो है न्यूज़ दे ही रहे हैं कि वो ठीक है। सबने जो मिल के आए हैं उन्होंने बताया, मैं मिल के आया हूँ प्रैक्टिकल, तो इसलिए मैं कह सकता हूँ कि शुक्र है अभी वो काफ़ी अच्छे हैं, बात कर रहे हैं, और बहुत जल्दी घर पे आ जाएंगे, सब ठीक हो जाएगा। आप दुआ कीजिएगा। थैंक यू सर। बाय सर, गुड नाइट। गुड नाइट। अरे जात पे, अरे रुको ना यार। चढ़ा दो यार। How is he doing? How is he doing? How is Mr. Govinda doing, sir? हाथ तो हटाओ यार। David साहब, how is he doing? How is Mr. Govinda doing?
या साइड नहीं या साइड नहीं यस ले ले भाई ये ना पीटीआई नीचे करो बोल एवरीबॉडी सर क्या कर रहे हैं अग्रवाल जी आपसे जाना चाहेंगे नीचे करो वो नीचे करो सेंटर में बजे आपके पास आए क्या उनकी स्थिति थी वो भाई अरे ये ना नीचे लो ना मेरे पास सुबह 5 बजे आए थे अरे कैमरा तोड़ना का है अरे शॉट जैसे आपको मालूम ऑलरेडी उनको बुलेट बम था पाँव में फिर हम उनको यहाँ बुलेट निकल गई है उनको अभी खून सिल हो गया है एंड ही इज कंफर्टेबल अदरवाइज ओके एंड ही हैज बीन एडमिटेड हियर एंड ही विल बी इन हॉस्पिटल फॉर 1 or 2 days अदरवाइज एवरीथिंग इज ओके कितना बड़ा जख्म था उनको लेफ्ट पाँव में घुटने के थोड़ा नीचे लगे कितना बड़ा जख्म था सर गोली आर पार गोली तो आर पार नहीं हुई है गोली बाहर से लग के अंदर अटकी हुई है उन्होंने ऐसा कुछ नहीं हुआ पहले आना चाहिए था ना बट वो ठीक है ये नहीं रुक गई सर उन्होंने आपको शुक्रिया अदा भी किया कि बहुत मुश्किल है उनको वो मेरे फैमिली के जैसे अभी क्या उनको लेकर हॉस्पिटल कौन आया था सर इसके बारे में मैं आया था हॉस्पिटल के साथ में मैं था उनकी डॉक्टर थी और सर ये जो फोटो एक आ रही है गोली की है उसमें जैसा कुछ क्या कोई कंफर्मेशन है क्या क्या मुझे इसका पता नहीं, मुझे कोई मालूम नहीं। चलिए थैंक यू थैंक यू सर थैंक यू 1-2 दिन में हाँ जी स्टिच लगे हैं आजकल स्टिच लगाते हैं स्टेपल लगाते हैं कितने लगे हैं सर करीब काउंट नहीं करते बट अबाउट 8 to 10 लगे हैं 8 to 10 लगे हैं थैंक यू सर थैंक यू बहुत अच्छा अतुल एक मिनट चलिए चलिए डेविड सर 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 What is the update if you could just share? जस्ट आई एम गोइंग नाउ सर थोड़ा सा इनिशियल सर ऐसे क्या क्या अपडेट क्या है अभी फिलहाल मतलब जो प्राइमरी जो डाउन बेटे प्लीज डाउन सर सर थोड़ा दूर हो जाओ सर सर चला चला